अगर तुमको ये जानना है कि फ्रिज कैसे काम करता है, तो ये सुनो। बात ये है कि तुम्हारा फ्रिज एक हीट ट्रांसफर करने वाली मशीन है। ये फ्रिज के अंदर से गर्मी को बाहर निकालता है। मस्त है ना? सब शुरू होता है एक रेफ्रिजरेंट से। ये एक खास फ्लूइड होता है जो गर्मी सोख लेता है। ये फ्लूइड तुम्हारे फ्रिज के अंदर लगे कॉइल्स से गुजरता है। अब जादू होता है जब ये इवेपोरेट होता है और अपने साथ गर्मी भी ले जाता है। इससे तुम्हारे फ्रिज के अंदर का तापमान कम हो जाता है। अगला है कंप्रेसर। ये रेफ्रिजरेंट को दबाता है और उसे वापस लिक्विड में बदल देता है। ये साइकिल चलता रहता है और बस तुम्हारा खाना फ्रेश रहता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।